हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे जिसका नाम है प्रैंकशाला फन। इसमें हम वही वीडियो लेके आए जो प्रैंक करते समय हमें काफ़ी सारी मुश्किलें आती है, काफ़ी सारे डिफिकल्टीज आते हैं जिसको हम आपको नहीं दिखा पाते। वो सब वीडियो हम इस चैनल पे दिखाने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम दिखाएंगे स्नीज प्रैंक, जिसमें हमें रिएक्शन नहीं मिले और इसमें क्या क्या परेशानी है वो सब आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो के एंड तक बने रहे और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। जैसा ही पैर आपको प्रैंकशाला ने कर दिया वैसे पर आपको इसको देना। थैंक यू सो मच। और आज हमने किया है स्नीज प्रैंक पार्ट 2 और इसके लिए हमारे काफ़ी सारे लपड़े क्योंकि हमारे लपड़ों का सिलसिला जारी है। आपको मजा रुकेंगे नहीं और इस वीडियो में भी काफ़ी सारे लपड़े हुए इसलिए आपको इसलिए आपको प्रशांत व्यवसागर। और आज हमने किया है स्नीज प्रैंक पार्ट 2 जिसके रिएक्शन काफ़ी खतरनाक है। तो बोलना रहता दोस्तों, आपके लिए मैं एक ऐप लेके आया। उस ऐप का नाम है ऐप का नाम है ट्रेडिंग ऐप।